अस्सलाम वालेकुम। ये किट आई है रिपेयरिंग के लिए हमारे पास काफ़ी दूर से सिंध से आई है। ये हमारे भाई हैं, उन्होंने ये भेजी है। ठीक है जी, ये वाली ये डाक के ज़रिए उन्होंने भेजी है किट। ठीक है जी, हमें सिंध से। देखते हैं इसमें कौन सी किट भाई ने भेजी है हमें, और इसमें जी क्या मसला है किट में, इसमें क्या प्रॉब्लम है। देखते हैं अब हम इसको किट को। बड़ी पैकिंग की हुई उन्होंने तो इसकी जी। ये हमने किट बाहर निकाल ली है। अब इसको अब चेक करते हैं हम कि ये किट में क्या क्या इसमें मसला या क्या नहीं है। देखते अभी हम देखते हैं, इसे चेक करते हैं सारी को। ठीक है जी, ये ऐसे देखने से तो इसमें कोई चीज़ बर्न नहीं हुई सब कुछ ठीक है। पीछे से भी किट बिल्कुल ओके की कंडीशन में है। किट तो ठीक है, लेकिन देखते हैं अब इसमें क्या मसला, उन्होंने क्यों भेजी। फ़ोन पर पूछा था, E7 का एरर बताते थे वो। अब सबसे पहले इसकी हम चेकिंग कर लेते हैं, एक दफ़ा मीटर से देख लेते हैं, शायद कोई फ्यूज़ वगैरह या कोई मसला ऐसा ना हो बर्न हुआ। फ्यूज़ वगैरह ठीक है, इसको वोल्टेज ही देते हैं। वोल्टेज दे के ही चेक किए जा सकती है कि सबसे पहले इसमें क्या मसला है। इसको हम लगाते हैं रिएक्टर। ये देखें रिएक्टर है, इसको लगाते हैं यहाँ पे। ये जैक लगा हुआ है। अब इसके साथ ही हम रिएक्टर लगा देते हैं। इसकी उल्टी सीधी साइड में फ़र्क नहीं होता। ठीक है जी, अब मैं इसको लगाता हूँ बाकी सिस्टम सारा। ये हमारे पास इंडोर की किट इसकी पड़ी है। ये हमने अपनी रखी होती है, कस्टमर की नहीं होती, क्योंकि कस्टमर वहाँ से क्या क्या कुछ भेजे। ये सेंसर हैं हमारे अपने रखे हुए हैं। ये भी सामान आपने खुद हमने लेकर रखे हुए हैं, सेंसर वगैरह। जबकि इसमें आप तमाम चीज़ें अब लगाते हैं, हम देखते हैं अब लगा के इसको। ये इसकी आ गई, ये वायर आ गई इसकी। ठीक है जी, ये L लिखा हुआ है यहाँ पे, ये देखें L के साथ ही हम यहाँ पे इसकी L लगा देते हैं। ये देखें L लग गई। ये N के साथ हम यहाँ पे N ज्वाइंट कर देते हैं, और ये कम्युनिकेशन के साथ हम अब कम्युनिकेशन इसकी लगाते हैं, तो ये हमें चल जाएगी इसमें। ठीक है जी, ये देखो कम्युनिकेशन लगा दी हमने अब इसकी। अब कम्युनिकेशन जब हो गई, पूरी हो गई है, तो हम इसकी जो वायर है ये वाली, ये सारी लगाते हैं हम। ये देखें, ये मैंने सारी इसकी कम्युनिकेशन मुकम्मल वायरिंग ये कर दी। अब कंप्रेसर हमारा रह गया है, तो हम कंप्रेसर लगाते हैं इसको। ये कंप्रेसर में यहाँ पे इसको कंप्रेसर के जैक ये सारे हमने बनाए हुए होते हैं, हर कंपनी के होते हैं हमारे पास, लगे होते हैं। बस सिर्फ लगाने की देरी होती है, बाकी सब कुछ मुकम्मल होता हुआ है इसमें, सब कुछ मुकम्मल है। अब मैं इसको लगाता हूँ कनेक्शन इसका, देखता हूँ। ये देखें, इसको मैंने यहाँ से कर दिया अब ऑन। ये देखें इसका सेट टेम्परेचर जो है, ये रिमोट से अब देखें 16 टेम्परेचर पे ये सेट है। ये 16 टेम्परेचर है इसका। और कुछ देर के बाद देखें, ये देखें, हाँ ये चलने लग गई। अब हमारी इंडोर की मोटर ये ऑन हो चुकी है। ठीक है जी, अब मसला ये है कि यहाँ पे कम्युनिकेशन, ये देखें लाइट जो है ये ब्लिंक नहीं हो रही है, देखें। ठीक है, इस पर E7 का ही एरर होगा, ज़ाहिर है। अब हम इसको करते हैं ऑफ। ये मैंने ऑफ कर दिया। अब इसमें देखें कि E7 का एरर जो है वो क्यों आ रहा है। पहले इसकी सारी ये देखें, हम इसको निकालते हैं, क्योंकि किसी चीज़ का पता चलता है तो फिर हम ही काम कर सकते हैं ना। जितनी देर तक मुझे ये ना पता हो कि इसमें कौन सा एरर है या कैसा एरर आ रहा है, तो मैं इसे कैसे चेक कर सकता हूँ इसको। ठीक है जी, इसकी सारी वायरिंग जो है वो हम एक दफ़ा निकालेंगे। दोबारा इसको करंट देता हूँ मैं, दे के फिर आप देखते हैं कि इसका SMP सप्लाई जो है वो ऑन है या नहीं है, वो भी चेक कर लेते हैं हम। ये हमने इसको निकाल दिया। अब हम इसको देंगे वोल्टेज अलग से। ठीक है जी, अलग से वोल्टेज दे के इसको देखते हैं अभी कि इसकी जो SMP सप्लाई है वो ऑन है। देखें, ये इधर हमारा आ गया N, ये आ गया, और ये आ गया हमारा L। ठीक है जी, ये N और L पे हम सप्लाई देंगे। रिएक्टर हमारा लगा हुआ है,
बेशक सेंसर बी उतार देते हैं, ठीक है जी, और कंप्रेसर बी हम इसको उतार देते हैं। अब सिर्फ रिएक्टर लगा हुआ है। अब हम इसको वोल्टेज देंगे। ये देखें इसकी सप्लाई देखते हैं। ये देखें एसएमपीएस सप्लाई इसकी है, ये हमारी हो गई है ऑन, ठीक है। ये रिले की आवाज़ भी आ गई है हमें। ये देखें दोनों लाइटें जो हैं ये ऑन हो चुकी हैं इसकी, ठीक है जी। इसको सीरीज में हमने लगा दिया। अब ये मसला है कि ये भी ठीक है, इसमें एसएमपीएस सप्लाई का भी इशू नहीं है और इसका कैपेसिटर भी हमारे जो है पूरे चार्ज हो रहे हैं। इसका सब सिस्टम ठीक है, लेकिन अब मसला आ जाके ये है कि इसमें कौन सा ऐसा फॉल्ट आ गया है कि जिससे कम्युनिकेशन हमारी नहीं हो रही। E7 का जो एरर है वो किस वजह से है, ये देखें, ठीक है, डिस्चार्ज हो गया। अब मैं इसको E7 के एरर की वजह से इसको हम चेक करेंगे। इसको सबसे पहले हम इसकी ये चेकिंग शुरू करते हैं इधर से। सबसे पहले इसके करेंगे चेक ऑटो कपलर के बाद बाकी सिस्टम को चेक करेंगे। ये वोल्टेज हमने डिस्कनेक्ट कर दी इसके। ये देखें जैसा कि आपको पता है कि सबसे पहले हम इसको चेक करेंगे, तो चेक करेंगे सबसे पहले इसका, ये देखें ऐसे लगा के इसको। अब हम इसकी चेक करते हैं चेकिंग इसकी, क्योंकि इसमें अब सबसे पहले ये है कि हम ये देखें इसको कंटिन्यूटी पे ये चीज़ें हम सारी देख लेते हैं अभी इसकी, ठीक है जी। ये भी, ये कपलर भी, ये भी कपलर और ये कपलर भी, ठीक है जी। ये हम जब इसको देखते हैं तो हाँ जी, ये अब हमने इसको चेक कर लिया। ये तो हमारे हैं बजर मोड के हिसाब से तो ठीक है, लेकिन अब हम करेंगे इसको डायोड मोड पे चेक, ठीक है जी। डायोड मोड पे जब चेक करेंगे तो ये डॉट वाला ये निशान जो होता है, ये देखें इधर ये पट्टी भी वाइट होती है यहाँ पे, ठीक है, और लगी हुई निशान किसी पे कैसा किसी पे दायरा। अब मैं पहले इसको अब चेक करूँगा, पहले मैं देखें इसको, ठीक है जी। ये हमारा ऑटो कपलर जो है ये देखें, ये भी डायोड मोड पे यहाँ पे रीडिंग देगा हमें। कार्बन आता है ना ऊपर, इसलिए ज़रा थोड़ा मिस्टेक हो जाती। ये ठीक है। इधर ये देखें ये लगा हुआ इस साइड पे, ये भी हमारा रीडिंग आ रही है या नहीं ये चेक करना पड़ेगा। रीडिंग ज़रा ना कार्बन वगैरह होता है और ज़रा एहतियात से चेक करना पड़ता है, क्योंकि इसके ऊपर कार्बन वगैरह लगा होता है, जिसकी वजह से मिस्टेक होने की वजह से ये महसूस ऐसे होता है कि चीज़ हमारी जो है ख़राब है, लेकिन तसल्ली से इसको चेक करना पड़ता है। ये देखें ये कुछ मिस्टेक है इसमें, ये चेक करता हूँ मैं अभी इसमें। ये देखिए जी, इसको तसल्ली से ज़रा चेक करना पड़ेगा। ये मुझे ख़राब लगता है, नहीं ठीक है। ये देखें ना कार्बन की वजह थी, ये कार्बन की वजह से रीडिंग नहीं दे रहा था हमें। ये देखें रीडिंग ठीक है इसकी, दोनों चीज़ें दिखाएं इकट्ठी, देखें ठीक है जी। ये देखें कार्बन की वजह से रीडिंग नहीं दे रहा था, ठीक है। ये भी कपलर ठीक है। अब हम आ गए हैं डायोड पे। ये डायोड भी चेक करने लगा हूं मैं अब। ये भी शायद कार्बन की वजह से रीडिंग नहीं दे रहा। ये दिखाएं जरा पास करके से। ये भी हमारा जो है ये डायोड ख़राब है। ये अब डायोड हम चेंज करेंगे। चेंज करने के बाद हम इसको चला के देखते हैं कि ये कम्युनिकेशन इसमें हो रही है। ये डायोड इसका डैमेज है, ये डेड है। अभी हम देखते हैं इसके बाद इसको चला के चेंज करता हूँ डायोड में। डायोड मेरे पास पड़े हैं, ये देखिए ये चेंज कर देते हैं हम इसका, ठीक है। ये वाला डायोड इसका चेंज कर देता हूँ मैं अभी। ये डायोड हमने इसका चेंज कर दिया। अब हम करते हैं इसकी कम्युनिकेशन। अब कम्युनिकेशन करने के बाद चला के देखते हैं इसे। लाइन ऑफ कम्युनिकेशन हमने कर दी इसकी। अब हम करते हैं इसके ऑन। ये देखें ऑन कर दिया। सेट टेम्परेचर इसका ये है 16 है इसका। और ये देखें ये इसकी कम्युनिकेशन शुरू हो गई है, ठीक है। इसका डायोड ही ख़राब था और कुछ नहीं ख़राब इसमें। ये देखें कम्युनिकेशन शुरू हो गई है। ये किट अब चलेगी तो हम आपको इसका व्यू देता हूँ आपको। ये देखें ठीक है जी। ये इंड मोटर भी चल पड़ी है इंडोर की, अब चलती है। तो उसी वक्त मैं इसका आपको दिखाता हूँ। ये चल पड़ी किट, ठीक है जी। क्योंकि इसमें कोई भी चीज़ ख़राब हो तो उसे आपको ये पता होना चाहिए कि इसमें मसला क्या है, कहाँ से ख़राब है, किस वजह से है। तकरीबन आपको काम करते हुए काम आस्ता आस्ता आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि किस जगह में कैसा फॉल्ट है और किस जगह आपने चेक करनी है।
अब यही मोटर चलती है, इसका कंप्रेसर ऑन होता है तो मैं दिखाता हूँ आपको। ये किट अब देखें, ये कंप्रेसर हमारा ऑन हो चुका है, ठीक है जी, ये देखें, ठीक है जी, ये कंप्रेसर हमारा ऑन हो चुका है। ये इनकी जो किट है ये देखें, ये अब रिपेयर हो गई। ये हमने डायोड चेंज किया था इसका, ठीक है जी। ये इनकी किट है जो ये रिपेयर हो चुकी है, मुकम्मल है। ये मोटर इसकी ऑन, ये हमने पहले भी आपको दिखा दी, ये देखें, ये देखें, ठीक है जी। ये किट इसकी मुकम्मल ये ऑन है। ये आरपीएम इसके फुल हो चुके हैं कंप्रेसर के। ठीक है जी, ये किट हमारी ओके है। ये इनकी किट आई थी जो रिपेयर होने के, ये हमें ओके कर दी। शुक्रिया जी वीडियो देखने का, और हमारा चैनल पसंद आया तो इसे सब्सक्राइब और लाइक इस वीडियो को ज़रूर कीजिए। अगर किसी भाई ने ट्रेनिंग करनी है तो आके ट्रेनिंग ले सकता है हमसे।